أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الذين امنوا قوا انفسكم واهليكم نارا اللهم انفعني بما علمتني وعلمني بما ينفعني وزدني علما يا رب العالمين احبابي جماعت ائمه مساجد مهمانان گرامی قدر برادران اسلام بزرگان دین نوجوانان ملت اسلامیہ پیارے بچوں اور ملت کی قابل احترام پردہ نشین خواتین اسلام اس بارونق پروگرام میں مجھے جس موضوع پر خطاب کرنے کا مکلف بنایا گیا ہے وہ موضوع ہے کہ لوگوں اپنے گھروں کی عزت کو بچاؤ لوگوں اپنے گھروں کی عزت کو بچاؤ برادران اسلام میں سب سے پہلے اس موضوع کی وضاحت کر دینا مناسب سمجھتا ہوں اس موضوع کے اندر جو کہا گیا ہے کہ لوگوں اپنے گھروں کی عزت کو بچاؤ تو گھروں کی عزت سے مراد کیا ہے وہ کون لوگ ہیں کہ جنہیں گھروں کی عزت سے تعبیر کیا گیا ہے جن کے بارے میں یہ کہا گیا ہے کہ تم انہیں جو تمہاری گھر کی عزت ہے تم ان کو بچاؤ تو گھروں کی عزت سے مراد یہ ہے کہ لوگوں اپنی بیٹیوں کو بچاؤ لوگوں اپنی بہنوں کو بچاؤ لوگوں اپنی ماؤں کو بچاؤ لوگوں اپنے گھر کی خواتین کو بچاؤ تمہارے گھر میں جو بھی خاتون رہتی ہیں تمہارے گھر میں جو بھی عورت جس بھی رشتے کی رہتی ہیں تم ان کی حفاظت کرو ان کی نگرانی کرو ان کو بچاؤ اگلا سوال یہ ہے کہ آخر ان خواتین کو کس بات سے بچانا ہے ان خواتین کو کس بات سے بچانا ہے کس چیز سے ان کی حفاظت کرنی ہے آخر ان کو کس بات سے ڈر لگنے لگا کون سی چیز ہے جو ان کے لیے خطرہ بنی ہوئی ہے کس بات سے ان کو بچانا ہے تو ان خواتین کو جہالت کے فتنے سے بچانا ہے لوگوں ان خواتین کو جہالت کے فتنوں سے بچاؤ لوگوں ان خواتین کو بے حیائی سے بچاؤ ان خواتین کو بے پردگی سے بچاؤ ان خواتین کو موجودہ دور کے فتنے میرا جسم میری مرضی کے برہنہ فکر سے بچاؤ ان خواتین کو تحریک آزادی نسواں کے فکر سے بچاؤ تحریک آزادی نسواں کے تصور سے بچاؤ ان خواتین کو زناکاری سے بچاؤ ان خواتین کو بدکاری سے بچاؤ ان خواتین کو برہنہ ہونے سے بچاؤ ان خواتین کو ان تمام چیزوں سے بچاؤ جہاں ان کی عزتیں برہنہ ہوتی ہیں ان کے دامن پر داغ لگتا ہے جہاں ان کے ایمان کو خطرہ ہے جہاں ان کے اسلام کو خطرہ ہے ان تمام امور سے ان تمام باتوں سے ان تمام چیزوں سے ان خواتین کی حفاظت کرو ان خواتین کو بچاؤ بھائیو اگلا سوال یہ ہے کہ آخر ہم ان خواتین کو کیوں بچائیں کیوں نہ ہم انہیں دنیا کے لیے دنیا کے زیب و آرائش کے لیے آزاد چھوڑیں کیوں ہم انہیں اپنے گھروں میں بند کر کے رکھیں کیوں ہم ان کی نگرانی کریں کیوں نہ ہم دنیا کی رنگینیوں میں انہیں آزاد چھوڑیں
क्यों ना हम इन्हें बदकार होने दें, क्यों ना हम इन्हें बेहया होने दें, क्यों ना हम इन्हें जो जनाकार होने दें। तो इसका जवाब भी हम आपको दिए देते, इनकी हिफाजत इस वजह से करनी है क्योंकि इनका मकाम बहुत बुलंद है, इनका रुतबा बहुत बुलंद है। अल्लाह ने इनको मकाम बहुत अजीम दिया हुआ है। इन घरों में रहने वाली, घरों में रहने वाली ये इज्जतें, इनमें से बास ऐसी हैं कि रब्बुल आलमीन ने कहा कि हमने उनके पैरों तले जन्नत को डाल दिया है। चुनांचे इमाम नसई रहमतुल्लाह अलैह अपनी किताब सुनन नसई के अंदर रिवायत नकल फरमाते हैं, أن جاهمة السلمي رضي الله تعالى عنه قال جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله صلى الله عليه وسلم أردت أن أغزو فجئت أن أستشيرك فقال النبي صلى الله عليه وسلم هل لك من أم قال نعم قال فإن فلزمها فإن الجنة تحت رجلي رواه النسائي في سننه। इस हदीस पाक इमाम नसई रहमतुल्लाह अलैहि ने अपनी किताब के अंदर नकल फरमाया है। जाहिमा सुलमी रजी अल्लाह तआला अन्हो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास तशरीफ लाते हैं, अल्लाह के नबी से कहते हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि ऐ प्यारे हबीब, मैं जंग में जाना चाहता हूँ, मैं जंग करना चाहता हूं, मैं जिहाद में जाना चाहता हूं, अपनी जान का नजराना इस्लाम के लिए पेश करना चाहता हूं, अल्लाह के प्यारे हबीब मैं आपसे मशवरा करना चाहता हूं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा क्या तुम्हारी माँ बकायदे हयात हैं, क्या तुम्हारी माँ जिंदा हैं? कहा अल्लाह के नबी माँ तो बकायदे हयात है। कहा फलजम है, उस माँ को लाजिम पकड़, उस माँ के कदमों तले अल्लाह ने जन्नत को रख दिया है। तो चूंकि मकाम इनका बहुत बड़ा है, इनका मकाम भी बहुत बड़ा है, लिहाजा इनकी हिफाजत भी बहुत जरूरी है, इनको बचाना भी हमारी जिम्मेदारी है। इसी तरीके से इनको बचाना क्यों जरूरी है? क्योंकि इनका मकाम बहुत बड़ा है। इन घरों में कुछ ऐसी भी रहती हैं कि जिनकी हिफाजत को, जिनकी तालीम व तरबियत को अल्लाह के नबी ने कहा ये दुखूल जन्नत का जरिया है। وعن ابي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من كان له ثلاث بنات او ثلاث اخوات ابي ابنتان او اختان فاحسن صحبتهن واتقى الله فيهن فله الجنه رواه الترمذي في سننه। इस हदीस पाक को इमाम तिर्मिजी रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी किताब सुनन तिर्मिजी के अंदर नकल फरमाया है। अबू सईद अल खुदरी رضي الله تعالى عنه बयान करते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा जिसके पास तीन बेटियां हो, जिसके पास तीन बेटियां हो या फिर तीन बहनें हो, वो उनके साथ हुस्न सुलूक करता है, उनको बेहयाई से बचाता है, उनको बेहिजाबी से बचाता है, उनको बदकारी से बचाता है, उनकी तालीम और तरबियत का इंतजाम करता है, अल्लाह से उनके हक में डरता है, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ऐसे आदमी के लिए जन्नत को कन्फर्म करार दे दिया है। इनका मकाम बहुत बड़ा है, लिहाजा ये इस बात का मुतकादी है कि अल्लाह ने चूंकि मकाम बहुत बड़ा बनाया है इसलिए इनकी हिफाजत हमारे लिए बहुत जरूरी है। इसी तरीके से इन घरों में रहने वाली इज्जतों में बाज इज्जतें ऐसी हैं कि जिनके साथ रब्बुल आलमीन ने कहा कि तुम्हारे ऊपर वाजिब और जरूरी है कि तुम इनके साथ हुस्न सुलूक से काम आया करो, हुस्न सुलूक से मामला किया करो। नबी कुरान करीम में अल्लाह ने कहा वाशिरूहुन बिल मारूफ, क्या लोगों अपनी खवातीन के साथ, अपनी बीवियों के साथ तुम भलाई का मामला किया करो, हुस्न सुलूक किया करो, इनके साथ हुस्न सोहबत किया करो, इनको कभी तकलीफ नहीं दो, इनको बुरा भला कहो नहीं, इनको ताऊ नहीं, इनका जो हक बनता है तुम्हारे ऊपर वो हक अदा किया करो। भाइयों चूंकि मकाम इनका बहुत बड़ा है, इन घरों में बाज ऐसी भी रहती हैं कि जिनके बारे में नबी करीम ने कहा दुनिया की सारी चीजों से बेहतर कोई चीज है खैर मताइद दुनिया अलमरअतु सालिहा, ये नेक बीवी सबसे बेहतर है दुनिया की चीजों में, लिहाजा मकाम चूंकि बहुत बड़ा है और यह आला मरतबा होना, आला मर्तबा वाला होना यह इस बात का तकादा करता है कि इनकी हिफाजत भी बहुत जरूरी है।
इसीलिए इसी तरीके से इनकी हिफाजत इसलिए भी जरूरी है, इनको बचाना इसलिए भी जरूरी है क्योंकि ये तुम्हारी जिंदगी का सुकून है, तुम्हारे घर की रौनक है। इनके ऊपर खानदान की इस्लाह का दारोमदार है, नस्लों की तालीम और तरबियत की जिम्मेदारी इनके कांधों पर है, लिहाजा जिम्मेदारी इनकी बड़ी है, इसलिए इनको बचाना भी बहुत जरूरी है, इनकी हिफाजत करना भी बहुत जरूरी है। याद रखो, अगर हमने इनको बचाया नहीं, हमने बेहयाई से इनको बचाया नहीं, हमने बेपर्दगी से इनको बचाया नहीं, हमने जो है मेरा जिस्म मेरी मर्जी के बरहना फिक्र से इनको बचाया नहीं, तो याद रखो नस्लों को तबाह बर्बाद होने से कोई बचा नहीं सकता है। समाजों माशरे को बेचैनी और बेकरारी के चंगुल से कोई बचा नहीं सकता है, खानदान में कभी अमन सुकून नहीं आ सकता है। लिहाजा लोगों इनको बचाओ, इनकी हिफाजत करो, ये तुम्हारी जिंदगी का सुकून है, तुम्हारी जिंदगी का सुकून है, तुम्हारे घर की रौनक है, तुम्हारी औलाद के लिए पहला मदरसा है, ये समाज को बेहतरीन माहौल तैयार करके देती है, ये उम्मत को अच्छी नस्ल देती है, लिहाजा इनकी हिफाजत हमारे लिए बहुत जरूरी है। एक बार अगर ये बिगड़ गई, तुम्हारी जिंदगी का सुकून गारत हो जाएगा, तुम्हारे घर में तारीकी छा जाएगी, खानदान में झगड़ा होगा, जिंदगियां बर्बाद हो जाती हैं अगर ये खवातीन, ये औरतें, ये घर की इज्जतें बिगड़ जाएं। अब सवाल ये पैदा होता है कि हम इनकी सलाह करना चाहते हैं, इनको बचाना चाहते हैं, इनकी हिफाजत करना चाहते हैं, लेकिन ये कैसे मुमकिन है? हम ऐसा क्या करें कि हम इनकी हिफाजत कर ले जाएं, इनको बेहयाई से बचा ले जाएं, इनको गलत राह पर निकलने से रोक ले जाएं, हम ऐसा क्या अमल अंजाम दें कि हम इनकी सही से तरबियत हम इनको सही से तरबियत दे सकें, इनको गलत राह पर निकलने से रोक सकें? इसका जवाब भी मैं आपके सामने पेश किए देता हूं। सबसे पहली चीज कि जिसके जरिए से इनको बचाया जा सकता है, अपने घर की इज्जतों की हिफाजत की जा सकती है, वो सबसे पहली चीज यह है कि इन्हें दीनी तालीम और तरबियत से रोशनास कराओ, इनके लिए दीनी तालीम का माहौल तैयार करो। इसको समझने के लिए मैं आप सबको 1400 साल पहले की तारीख में लेकर के चलता हूं। इस्लाम का सबसे पहला सबक, जिस दर्स पर, जिस लेसन पर इस उम्मत की बुनियाद पड़ी, गारे हिरा की वो तारीख याद करो, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ फरमा है, फरिश्ता आया और कहे नबी इकरा बिस्म रब्बिकल्लज़ी खलक, अपने रब के नाम से पढ़िए जिसने इंसानों को पैदा फरमाया है। आपको मालूम है कि ये पढ़ने का जो दर्स दिया गया इस उम्मत को, दीन का इल्म हासिल करने के लिए जो सबक पढ़ाया गया इस उम्मत को, ये कब की बात है? एक ऐसे माहौल में कि जब पूरे मक्का के अंदर शिर्क का गलगला था, बुत परस्ती आम थी, शराबो शबाब की महफिलें मुनाकिद होती थी, बेटियां जिंदा दरगोर की जाती थी, नफरतों कदूरत की बादें समूम चल रही थी, अखलाको किरदार का जनाजा निकला हुआ था, कबाइली निजाम की भट्टी में पूरा मुआशरा जल रहा था, अलगरज निकाह के नाम पर, तलाक के नाम पर औरतों पर जुल्म किया जाता था, अलगरज बुराइयों की सारी हदें पार थीं। ऐसे खतरनाक माहौल में इस्लाम कहता है कि लोगों पढ़ो, लोगों पढ़ो, लोगों अपने रब के नाम से इल्म हासिल करो। समझने वाली बात क्या है कि आखिर इतनी सारी बुराइयां, शिर्क का दौर दौरा है, बुत परस्ती आम है, शराबो शबाब की मजलिसें लग रही हैं, गाने बजाने वालियां आ रही हैं, अखलाको किरदार का जनाजा निकला हुआ है, इतनी सारी बुराइयां और इस्लाम कह रहा लोगों पढ़ो, अपने रब के नाम से पढ़ो। यह सबक दिया गया इस उम्मत को कि अगर दीनी तालीम का माहौल बनाओगे तो शिर्क का खात्मा होगा,
दीनी तालीम का माहौल बनाओगे तो बिदात का जनाजा निकलेगा, दीनी तालीम का माहौल बनाओगे बेहयाई का खात्मा होगा, दीनी तालीम का माहौल बनाओगे बेहिजाबी का खात्मा होगा, दीनी तालीम का माहौल बनाओगे नस्लें आबाद होंगी, दीनी तालीम का माहौल हो गए औरतों को इज्जत मिलने लगेगी, दीनी तालीम का माहौल हो गए औरतों को अपनी जिम्मेदारी का एहसास होगा, दीनी तालीम का माहौल बनाओगे तो ये सारी की सारी बुराइयां एक लख्त में खत्म हो जाएंगी और तुम्हें एहसास भी नहीं होगा कि आखिर ऐसा क्या हो गया कि इतना बड़ा इनकलाब बरपा हो गया। तो दीनी तालीम का माहौल तैयार करो ताकि इन औरतों को पता चले कि इनके इनकी जिम्मेदारी कितनी बड़ी है, नस्लों को आबाद करने की जिम्मेदारी, नस्लों की तरबियत की जिम्मेदारी, नस्लों की इसलाह की जिम्मेदारी इन औरतों के कांधों पर रखी गई है। लिहाजा लोगों अपनी औरतों को इस्लाम से जोड़ो, कुरान करीम का पैगाम बताओ, मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पैगाम बतलाओ, इस्लामी निज़ाम इनसे क्या चाहता है, इस्लामी निज़ाम इनको क्या कहता है, अल्लाह का पैगाम इनसे क्या है, अल्लाह इनसे चाहता क्या है, इन औरतों को इनकी जिम्मेदारी का एहसास दिलाओ। अगर ये दीनी तालीम से जुड़ गई तो यकीन मानो अजीबोगरीब इनकलाब बरपा होगा, समाज के अंदर भी इनकलाब बरपा होगा, खानदान में इनकलाब बरपा होगा, नस्लें भी दीनी तालीम से जुड़ करके जिंदगी गुजारेंगी। लिहाजा अपनी बच्चियों को इस्लामी तालीम सिखाओ, दीनी तालीम का माहौल तैयार करो, अपनी बच्चियों को कुरान करीम का पैगाम दो। अगर इन घरों की इज्जतों को बचाना है, अपने घर की इज्जतों को बेहया होने से बचाना है तो इन्हें कुरान करीम का पैगाम सुनाओ, इस्लाम का पैगाम सुनाओ और अल्लाह ताला ने इनके ऊपर कितनी बड़ी जिम्मेदारी रखी इनको बताओ, इनको समझाओ। इसी तरीके से अगर अपने घरों की इज्जतों को बचाना चाहते हो तो फिल्म बीनी और ड्रामा सीरीज को इनकी जिंदगी से निकाल फेंको। आज हम बड़ी आसानी से टीवी को हम अपने घर पर ला करके रख देते हैं, कहने को तो यह बड़ा आसान काम है क्योंकि हमारे जेब में पैसे पड़े हुए हैं, हमने टीवी ला करके अपने घर में फिट कर दिया है। आपको मालूम नहीं है, आपको क्या खबर इस टीवी के अंदर चल रहे ड्रामा सीरीज से घर की ख्वातीन का किरदार मुतासिर हो रहा है, उनका अखलाक बिगड़ रहा है, उनके सोचने का जाविया बिगड़ रहा है, उनका जहन बिगड़ रहा है, जो किरदार वो ड्रामा सीरीज में देखती हैं उस किरदार को अपनी जिंदगी में अप्लाई करती हैं। जो बेहयाई इन टीवी के जरिए से हमारे घरों में दाखिल हुई है और हम ये चाहते हैं कि हम इनकलाब बरपा करें, हमारे घरों में टीवी की शक्ल में हमने बेहयाई को दाखिल कर दिया है, टीवी की शक्ल में हमने फहाशी को दाखिल कर दिया है और हम ये चाहते हैं कि हमारे घर की खवातीन अल्लाह वाली बनकर के रहे, ये कैसे मुमकिन है? हम अपने आप को आग के अंदर दाखिल करें और सोचें आग हमें ना जलाए तो ये तो बड़ी बेवकूफी वाली बात है। उस टीवी सीरीज, उस टीवी के अंदर चल रहे ड्रामा सीरीज से लोगों को ये बताया जाता है पर्दों औरतों का कोई एहतमाम नहीं करना, किसी से भी बात करने में हिचकिचाना नहीं, किसी से कोई पर्दा नहीं, अजनबी से कोई पर्दा नहीं। उसमें फैशन दिखाया जाता है, मगरबी कल्चर दिखाया जाता है, यूरोपी कल्चर दिखाया जाता है। और आपको मालूम है मगरबी कल्चर है क्या? ये उरियानियत का कल्चर है, बरहंगी का कल्चर है। ये मगरबी कल्चर मुस्लिम खवातीन को बरहना कर रहा है, ये मगरबी कल्चर इस्लाम को मानने वाली या मुस्लिम खवातीन को नंगा कर रहा है। ये कल्चर हमारे घरों में घूम रहा है और हम ये समझे कि हमारे घरों की इज्जतें महफूज हों, ये कैसे मुमकिन हो सकता है? लिहाजा अल्लाह की इस लानत को अपने घरों से निकालो, अल्लाह ताला की इस लानत को अपने घरों से निकालो और अपने ख्वातीन को वो दो जो उनकी जिंदगी और उनके किरदार को सवार दे, उनकी जिंदगी और उनकी शख्सियत को निखार दे। इसी तरीके से मेरे भाई, इन घरों की इज्जत को बचाना है तो शादी को आसान बनाओ, शादी को आसान बनाओ। आज कितनी लड़कियां ऐसी हैं जो बरहना जिंदगी गुजारने पर मजबूर हैं, कितनी ऐसी लड़कियां हैं जो इस्मत
जिनके इस्मत का जनाजा निकला हुआ है। कितनी ऐसी लड़कियां हैं जो अपने इज्जत को लुटवाने पर मजबूर हो गई हैं। कितने घरों की इज्जतें हैं जो बाजारू बन चुकी हैं। कितने घरों की इज्जतें हैं जो उनकी इस्मतें बिक रही है। क्यों क्यों? क्योंकि हमने शादी को इतना मुश्किल बना दिया है कि आज गरीब लड़की शादी करे तो करे कैसे, शादी करे तो करे कैसे। और बिलाखिर अल्लाह ने जो जरूरत, फितरी जरूरत रखी है, जब शादियां नहीं होती तो नाजायज तरीके से अपनी जरूरतें पूरा करती है। लिहाजा लोगों, अपने घर का ना सही, अल्लाह ने तुम्हें माल दिया होगा, अल्लाह ने तुम्हें दौलत दी होगी, अल्लाह ताला ने तुम्हें दौलतमंद बनाया होगा, मालदार बनाया होगा, लेकिन दूसरे घरों की इज्जत को बचाओगे, रब तुम्हारे घर की इज्जत की हिफाजत करेगा। शादी को आसान बनाओ मेरे भाइयों। कितने ऐसे वाकयात है, कितने ऐसे वाकयात है कि लड़कियां घर छोड़ करके गैर मुस्लिमों के साथ भाग गई। क्यों? क्योंकि हम मुसलमानों ने शादी को इतना मुश्किल बना दिया, इतने खर्चे कि उन्होंने ये गवारा नहीं किया कि मेरा बाप किसी कर्ज के नीचे दब जाए और मैं एक ऐसे घर में चली जाऊं जहां के लोग जहेज के लिए मुझसे शादी कर रहे हैं। शादी को आसान बनाओ। हो सकता है आपके पास माल हो, आपके घर की लड़की बच जाए, आपके घर की इज्जत बच जाए, लेकिन दूसरे अगर जो जलील हो रहे, अगर कोई औरत, याद रखो ये पैगाम लेकर के जाओ, उम्मते मुस्लिमा की अगर कोई भी खातून इस वजह से जिनाकारी करती है क्योंकि उसके शादी नहीं हो रही, जहेज की वजह से, इन खर्चों की वजह से, याद रखो वो सारे लोग इस गुनाह में शरीक हैं जिन्होंने ऐसा माहौल तैयार किया हुआ है कि पैसे होंगे तो शादी होगी, पैसे होंगे तो शादी होगी। याद रखो, अगर ऐसा मामला है तो हम बराबर उस जिनाकार औरत जो हमारी वजह से, हमारे माहौल की वजह से, हमारे समाज की वजह से अपनी इस्मत का जनाजा निकलवाने को तैयार हो गई। क्योंकि अल्लाह ने इंसान के अंदर फितरी जरूरत पैदा की है। अगर जायज तरीके से उसकी वो जरूरत पूरी नहीं हुई, जो कि शादी जायज तरीका है, तो ये नाजायज तरीके से अपनी जरूरत को पूरा करने की कोशिश करेगी। लिहाजा लोगों, शादी को आसान बनाओ। और आपको मालूम है इन शादियों में जो आज खैर बरकत उठ गई है, लोगों का भरोसा उठ सा गया है कि क्या वाकई अल्लाह ने कुरान में ऐसा कुछ कहा है कि शादी से जिंदगी में बरकत आती है? हम तो ऐसा कुछ नहीं देख रहे। कैसे देखोगे? तुमने शादी में शैतान को जो दाखिल कर लिया, तुमने शादी में इबलीस को दाखिल कर लिया, जहेज के नाम पर, बारात के नाम पर, रस्म रिवाज के नाम पर तुमने इबलीस मलऊन को अपनी शादी में दावत दी मेरे भाइयों, तो कैसे रब की बरकत नाजिल होगी? रब ने जो निजाम दिया था, नबी ने जो निजाम बतलाया था, उस निजाम में अल्लाह ने बरकत रखी हुई है। हमने जहेज व बारात और गलत किस्म के हिंदुआना रसूम व रिवाज को अपनी शादी में दाखिल कर दिया और सोचें कि रब की जानिब से रहमतें नाजिल हों, बरकतें नाजिल हों, ये कैसे मुमकिन है? रहमत उसमें, बरकत उसमें जो निजाम रब का, जो रास्ता रब का। अगर चाहते हो तुम्हारी जिंदगी में बरकतें आए, रहमतें आए, तो अपने रब के निजाम को फॉलो करो, शादी को आसान बनाओ। कितनी ऐसी शादियां हैं, कितनी ऐसी शादियां हैं, करोड़ों खर्च किए गए, वो शादी 6 महीने भी ना चल सकी। कैसे चलेगी? तुमने शादी का बंधन ही शैतान के बंधन से बांधा हुआ है। और शैतान कैसे ये गवारा करे कि ये उम्मत मिलजुल करके रहे? कैसे ये गवारा करे कि मियां बीवी मोहब्बत के साथ, वो तो रास्ता तलाश करता ही है कि कोई रास्ता, कोई जरिया मिल जाए और मियां बीवी को जुदा कर दिया जाए। हमने तो शैतान को पहले इनविटेशन दिया हुआ है जहेज की शक्ल में, बारात की शक्ल में, और हम सोच रहे हैं कि हमारी शादी तादेर चले, ताखिर के साथ चले, तो ये नामुमकिन है। इसी तरीके से अपने घरों की इज्जत को बचाना चाहते हो तो मखलूत तालीम से अपनी बेटियों को बचाओ, मखलूत तालीम से अपनी बच्चियों को बचाओ। आज तरक्की के नाम पर, फैशन के नाम पर और बुलंदी के नाम पर हमने अपनी बेटियों को गैरों के नरगे में भेज दिया है। कॉलेजेस, यूनिवर्सिटीज, इस्लाम ने पढ़ने पढ़ाने से मना नहीं किया, बल्कि इस उम्मत की बुनियाद इसी लफ्ज़े पढ़ने पढ़ाने पर रखी गई है। हम मना नहीं करते, लेकिन अपनी बच्चियों को उन जो है दुश्मनाने इस्लाम के नरगे में न भेजो
जहां पर वो मुर्तद हो जाएं, जहां उनके ईमान को खतरा हो और जहां उनके इस्लाम को खतरा हो। हमने दीन उन्हें बताया नहीं, हमने इस्लाम उन्हें बताया नहीं, हमने कुरान उन्हें बताया नहीं, और हमने गैरों के हाथों में थमा दिया। कितने सैकड़ों वाकयात हम सुनते रहे हैं, सुनते चले आए हैं कि हमारे मुस्लिम खवातीन मुर्तद हो रही हैं, गैर मुस्लिमों के साथ शादी कर रही हैं, गैर मुस्लिमों के साथ भाग रही हैं। ये ना सिर्फ उस घर वाले के लिए बल्कि पूरी मुस्लिम उम्मा के लिए, पूरी मुस्लिम कौम के लिए बदनुमा दाग है कि तुम्हारे घर की खातून गैर के साथ भाग करके शादी करे। क्यों? क्योंकि हमने अपनी बच्चियों को इस्लाम का तालीम बताया नहीं, हमने कुरान का पैगाम सुनाया नहीं, और हमने बिना किसी हथियार के बेहिजाबी अंदाज में, बेहयाई के अंदाज में हमने गैरों के नरगे में भेज दिया। वो जिस तरह चाहता हमारी इज्जत से खिलवाड़ करता है। लिहाजा लोगों, अपने घरों की इज्जत को बचाओ, अपने घरों की इज्जत की फिक्र करो। कुरान करीम कहता है, या अय्युहल्लज़ीना आमनु कु अन्फुसकुम वअहलीकुम नारा वकूदुहा अन्नास वलहिजारा। कह लोगो, अपने आप को और अपने घर खानदान को, जो भी तुम्हारे मातहत रहते हो तुम्हारे घरों में, उन्हें आग से बचाओ। और ये जो कुछ बेहयाइयाँ चल रही हैं, ये जो कुछ बरहंगी का कल्चर हम अपने समाज और अपने माशरे में देख रहे हैं, ये तुमको और तुम्हारे घर वालों को जहन्नम में ले जाने वाला है। लिहाजा लोगों, अपने घरों की हिफाजत करो, अपने घरों की इज्जत की हिफाजत करो। अल्लाह ताला से दुआ करते हैं कि परवरदिगार आलम हम तमाम लोगों को अपने घरों की इज्जत का सही तौर पर निगरा बनने की तौफीक अता फरमाए। अपने घर की खवातीन की, जिनके कांधे पर नस्लों की इस्लाह, उनकी तरबियत का एक बहुत बड़ा जिम्मा है, अल्लाह ताला हम सबको इस जानिब गौर करने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें खुद को और अपने घर वालों को जहन्नम की आग से बचाने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें जब तक दुनिया में रखे किताब व सुन्नत पर बाकी रख, जब हमारा खात्मा हो तो इमाम बिल खैर पर हो। الله على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته